से कोई भी आदमी एक आदमी आगे उठ के आ जाओ और इसमें से एक पर्ची निकालना है और उस पर्ची में जिसका नाम आएगा उसको विजेता घोषित किया जाएगा। मैं एक बार बोल देता हूँ, जब हम लोगों ने अनाउंस किया था कि फास्ट 10 जो नाम उसमें से निकलेगा उनको 10,000 के अंदर में इनाम दिया जाएगा। तो उसमें से हमारे पास में आ गया है, आप डिब्बा खोलेंगे तो पता चल जाएगा क्या है उसमें। तो उसमें खोलेंगे तो आपको पता चल जाएगा। दूसरा 20 आदमी को मिलेगा